हेलो गाइज, वेलकम माय वीडियो चैनल। आज मैं आपको पानी का आवाज़ सिखाऊंगा। देखिए, आपको पानी का आवाज़ सीखना है तो सबसे पहले ये मुँह जो है ना उसे बनाना है। ये ऐसे मुँह बनाना है, हवा छोड़ना है, मुँह बनाना है, समझना। और मन में सोचना है कि वीट बोल रहे, वीट बोलना है और ये पंच करने देता हूँ। निकलेगा आवाज़, बहुत अच्छा निकलेगा आवाज़। ठीक है, सीधा लाइक एंड सब्सक्राइब करो।